सबको थंबनेल से तो पता चल ही गया होगा कि आज हम किस चीज़ के लिए जा रहे हैं। आज हम जाने वाले हैं अपनी गाड़ी लेने के लिए, जो हम लोगों का बहुत बड़ा सपना था। आज वो चीज़ पूरा होने वाला है, इसलिए आप लोग को इस खुशी में शामिल करना हम लोग को बनता है। हम दोनों ने इस खुशी के बारे में सोचा था, पर ये नहीं सोचा था कि इतनी जल्दी हो जाएगी। आज वो खुशी फाइनली पूरा होने वाली है। वानी होने के बाद ही सोचा कि हम लोग के लिए कार बहुत ज़रूरी है, पर ये नहीं सोचा था कि इतना ज़रूरी हम लोग का ये सपना पूरा हो जाएगा। फाइनली हर काम पूरा हो चुका है, सारा पेपर प्रोसेस हो चुका है, बस हमको रिसीविंग के लिए जाना है। आज हम फुल फैमिली जा रहे हैं क्योंकि ये हमारे फैमिली की पहली कार है और इस खुशी में पूरी फैमिली, उसके साथ साथ आप भी इसमें शामिल हो तो हम लोगों की खुशी और भी बढ़ जाएगी। थैंक यू एवरीवन, वीडियो में बने रहिए और आगे हमारी खुशी में आप भी खुश होकर आप भी इस वीडियो को देख के एंजॉय करिए। थैंक यू।